कोई ना सुन सकता हूँ। आपने इजाज़त दी है, आउट ऑफ दी वे इजाज़त दी है उनको, और क्या हो रहा है इस वक्त जो है, किस तरह रिस्पॉन्ड किया है उन्होंने। आप बताएं, आप 2 मिनट, आपने कर्सी एक्सटेंड किया है विच वाज कंप्लीटली आउट ऑफ द वे, विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट। कभी ये हुआ नहीं है कि आप जो है ब्रेक लगा के क्वेश्चनर को और किसी को तकरीर करने की इजाजत दें। अब अगर ये 2 मिनट में हाउस ऑर्डर में हो जाता है तो आई कांट हेयर यू, आई कांट हेयर हिम। ओके, आप 2 मिनट तशरीफ रखें। अगर हाउस ऑर्डर में होता है तो क्वेश्चन आवर लेते हैं, फिर आप हाउस इन ऑर्डर करें, मैं जवाब देता हूँ। ठीक है। कोई ना सुन सकता हूँ। आपने इजाज़त दी है, आउट ऑफ दी वे इजाज़त दी है उनको, और क्या हो रहा है इस वक्त जो है, किस तरह रिस्पॉन्ड किया है उन्होंने। आप बताएं, आप 2 मिनट, आपने कर्सी एक्सटेंड किया है विच वाज कंप्लीटली आउट ऑफ द वे, विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट। कभी ये हुआ नहीं है कि आप जो है ब्रेक लगा के क्वेश्चनर को और किसी को तकरीर करने की इजाजत दें। अब अगर ये 2 मिनट में हाउस ऑर्डर में हो जाता है तो आई कांट हेयर यू, आई कांट हेयर हिम। ओके, आप 2 मिनट तशरीफ रखें। अगर हाउस ऑर्डर में होता है तो क्वेश्चन आवर लेते हैं, फिर आप हाउस इन ऑर्डर करें, मैं जवाब देता हूँ। ठीक है।